70 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। रामदेवरा मेले में इन दिनों जातरुओं की रेलम पेल नजर आ रही है। विराम। राजस्थान ही नहीं बल्कि आसपास के राज्यों से भी लोग आ रही हैं। विराम। दिन रात पैदल व दुपहिया चौपहिया वाहनों पर सवार जातरू रामदेवरा की तरफ जाने वाले प्रदेश भर के मुख्य मार्गों पर नजर आ जाएंगे। लेकिन चिंता की बात यह है कि श्रद्धा के इस सैलाब के बीच हर साल जैसे ही रामदेवरा मेला शुरू होता है, सड़क और वर्षा जनित हादसों का ग्राफ अचानक बढ़ जाता है। विराम। दर्जनों जातरू सड़क दुर्घटनाओं में काल की ग्रास बन जाते हैं। फिर भी प्रशासन व सरकार दोनों ही सचेत नजर नहीं आ रही। विराम। पिछले एक पखवाड़े में ही अलग अलग हादसों में रामदेवरा जा रही कई जातरू दम तोड़ चुके हैं। विराम। शिवगंज सुमेरपुर बाईपास पर गलत दिशा से आ रहे ट्रेलर की टक्कर से ट्रैक्टर ट्रॉली में सवार 4 जातरुओं की मौत हो गई जबकि 21 घायल हो गए। विराम। रोहट के बांडाई के निकट गुजरात से पैदल आ रहे जातरुओं के जत्थे को ट्रेलर ने कुचल दिया। विराम। 5 की मौत और 10 घायल हुए। जोधपुर जैसलमेर हाईवे पर तोलेसर फांटा के पास दनदनाती गाड़ी ने एक जातरू को कुचल दिया। विराम। वहीं बीकानेर जिले में जातरुओं के जत्थे में तेज रफ्तार बाइक घुसने से एक जातरू की मौत हो गई। विराम। ये सब तो महज बानगी है। विराम। पद यात्रियों की सुरक्षा के लिए हर साल दावे तो बहुत किए जाते हैं लेकिन इंतजाम कहीं नजर नहीं आते। विराम। पूरे रास्ते जातरुओं के लिए रामर सोड़े और सामियाने सेवा भावियों की ओर से लगे जरूर दिखते हैं। विराम। चिंता की बात यह है कि कई बार नहाने का बंदोबस्त नहीं दिखने पर जातरू रास्ते में तालाब नाड़ी व कुंड का ही सहारा लेने को मजबूर होते हैं जहां डूबने से भी हादसे हो रहे हैं। 1.5 दशक में कई बार सरकारों ने यहां आने वाले पदयात्रियों के लिए पदमार्ग बनाने का ऐलान तो किया पर ये कहीं नजर नहीं आते। पदयात्री रात में हादसे का शिकार नहीं हो इसके लिए उनके हाथों में लाल रेडियम के फीते बांधे जाने चाहिए। साथ ही उन्हें रेडियम जैकेट भी मुहैया करानी चाहिए ताकि रात्रि में वाहन चालकों को दूर से ही जातरू नजर आए। जातरुओं से भरे
ओवरलोड वाहनों पर भी सख्ती की जाए। विराम। चमचमाते हाईवे तो बन गए लेकिन पैदल चलने वाले असुरक्षित ही हैं। विराम। पद यात्रियों को सुगम राह उपलब्ध कराना सरकार की जिम्मेदारी है। समाप्त।